प्रतिदिन सकाळे आपण मैंने छिंकुचंती कि जदि छिंकुचंती यह नॉर्मल होई न पारे आपण को एलर्जिक राइनाइटिस हो पारे। तो चलतु जानिबा यह कौन एवं आहार लक्षण कौन। यह गोटे आईजी मेडिएटेड एलर्जिक रिएक्शन। यार कारण कौन कौन हो पारे। यार कारण हो पारे किछ धूली डस्ट हो पारे, माइट्स हो पारंती, पोलेन हो पारे, किछि खाद्य जोटा आपन को पड़ुनी सेटा हो पारे, फंगस हो पारे, पशु पक्षीर किछि केश जदि किछि भी गोटे सोर्स हो पारे एलर्जिक रो। यह दुई प्रकार, गोटे सीजनल एवं गोटे पेरिनियल। सीजनल टा को मास रे ठंडा दिन रे हो पारे, सीजन हिसाब से गोटे मासरे आसी पारे। पेरिनियल टा वर्ष सारा अपन को छिंक होता है। यार लक्षण कौन कौन हो पारे। लक्षण टी हला अपन को छिंक बहुत थर 10-12 थर छिंक होची, नाक बंद हो जाउची, नाक रे सरसर पानी बहुची जदि बहुत दिन जाए, खुजली होची, कुंडिया लगुची नाक कान किंबा आखि, बहुत थर आपण कुंडौछंदी, गला जदि गला रे कुंडई लगुची, खुजली होची गला भीतर, तो ए सब साइन होला एलर्जिक राइनाइटिस रो।